तो कैसे हैं आप लोग? ये दुनिया बौखला गई है, मेरे से नहीं हो रहा यार। और कोई मुझे मिशन मंगल लेके चलो, मैं वहीं बसावट कर लूंगा। और प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज मत कर। आज मैं तुम्हें जो आइटम दिखाने जा रहा हूँ उन्हें देख के तुम भी बोलोगे मेरे को क्यों फंसा के रखा है, उठा ले रे बाबा उठा ले। तो आओ यार, अपने फेवरेट सुपर हीरो का नाम चिल्लाओ। एक्शन कमिंग। और शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। मुझे सिर्फ हड्डियां दिखाई दे रही है, चमड़ा कहाँ है? ये है दुनिया का सबसे पतला पंखा। जब गांव में लाइट जाती है तो ये ऐसे ऐसे करके ठंडी हवा देता है। लोटा सिंबॉलिक हो रहा है। कितने हरामी रहते हैं यार दोस्त, इसको बोल दिया। अरे अंकल, इतनी तेज ठुमके मार रहे हो घर गिर जाएंगे। इनका कलाकार 40 साल की उम्र में बाहर आ रहा है। मैं बता रहा हूँ, लोग पहले से ही ऐसे थे, बस अब एक नया प्लेटफॉर्म मिल गया है। अगर अंकल का ये प्रदर्शन आंटी ने पकड़ लिया ना तो वो तो बोलेंगी मुझे शीलाजीत की गोली पर चटका हुआ है बुढ़ाऊ। ये वही दोस्त है जो कहता मुझे नशे नहीं होते, और फिर आधे घंटे बाद कितनी बार कहा सस्ते नशे मत किया करो, मत किया करो। अब बुरी थूत के ब्लैक पैंथर, क्या खुजली है तू? आय हाय, लज्जा आ रही है मुझे, इसकी भाषा में समझाना पड़ेगा। हुल्ली हुल्लेरी हुल्ला। तुम ये देख रहे हो? बकवास। हेडफोन ऐसे होने चाहिए, कान पे डाल के गाने सुन लिए और जब मन किया उसमें चाय डाल के पी ली। जुगाड़ हमारे शरीर में दौड़ता है। चाय के बर्तनों में रिकॉर्डिंग सेशन चल रहा है। अभी थोड़ा वक्त और रुक जाओ, हिमेश भैया के साथ इसका भी गाना आएगा। सुनने सुनने पैर पे बाल है बहनचोद। गुलाबी कपड़ों में बैठी लोमड़ी अपनी अदा दिखा रही है, लेकिन पैरों के बीच में जो गुत्थी बन रही है ना, चूतिया मत बनाओ लोगों को। सर के पीछे इमोजी ही बना दी। ऐसे लौंडे ना बहुत उम्मीद में रहते हैं कि सामने वाले को अगर ये शक्ल पसंद नहीं आ रही तो ये जरूर आएगी। किसी को तो आएगी, कोई तो मिलेगा, कोई तो प्यार करेगा। जी लंड मेरा, पूरी जिंदगी अकेले हिलाते रह जाओगे। चलो कम से कम दिल तो नहीं बनवाया। के लंड ऐसे ही लौंडे फिर हैकिंग में घुस के दूसरे लोगों के कांड बाहर निकालते हैं। देखो, अगर तुम्हें हैकिंग से बचना है तो उसका इलाज भी है मेरे पास। नॉर्ड वीपीएन इस्तेमाल करो यार। मोबाइल पे कतई मक्खन चलता है, चाहे तुम्हारे पास एंड्रॉइड है या फिर वो अमीरों वाला एप्पल। तुम्हारा इंटरनेट ब्राउजर और डाटा दोनों सेफ रहेगा, और साथ ही साथ बाहर का यूट्यूब, नेटफ्लिक्स सब खुल जाएगा। फर्क नहीं पड़ता तुम कहां पर हो, इंडिया में हो, दुबई में हो, चाइना में हो, हर जगह चलता है यार ये। और मैं इसे पर्सनली नेटफ्लिक्स और क्रंची रोल देखने के लिए इस्तेमाल करता हूँ। ओ भैया, धोखा। इसलिए कहते हैं बिना लड़की देखे शादी मत किया करो। सुहाग रात के दिन पता चल रहा है आज लक्ष्मी नहीं लक्ष्मण झूला झुलाएगा। अब पता है, बचपन में मैं सोचता था कि फ्यूचर में ना उड़ती हुई गाड़ियां होंगी, होलोग्राफिक गैजेट्स होंगे, और 10 साल बाद ये देखने को मिलता। इस बकचोदी की कोई परिभाषा नहीं है। ऐसी खौफनाक टेक्नोलॉजी देखकर अंबानी परिवार सो नहीं पा रहा है। ये देखो भैंचोद, रेडियो एक्टिव मधुमक्खा जो मेंढक की आवाज निकालता है। ऐसे जीव जंतु परंतु सिर्फ यही मिलते हैं। साले यहाँ के तो एलियन भी गरीब है। घर पे बोल दिया काम करने जा रहे हैं और यहाँ बैठ के बाढ़ में लूडो चल रहा है। इनके मुंह पे कोई 7 तोपों की सलामी फेंक के मारो, इन्होंने साबित कर दिया है शौक बड़ी चीज है। मैंने कहा था ना दुनिया बौखला गई है, तब तो इतना सोचा नहीं होगा तुमने, क्योंकि कैरी तो मजाक किया है, मजाक करता है वो। हवा का इतना शानदार आदान प्रदान है। सोचो तुम्हारी बर्थडे पार्टी के लिए कोई ऐसे गुब्बारे फुला रहा है। मैं तो कभी इससे गुब्बारे ना फुलवाऊं, क्योंकि मैं किसी की गांड के भरोसे नहीं बैठता। बस यार, बस हो गया आज का। मेरा बकचोदी मीटर 104 के ऊपर जा रहा है। अब अगर तुम लोग को वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो, और नॉर्ड वीपीएन डाउनलोड करो यार। 3 साल की मेंबरशिप पे 70% ऑफ चल रहा है, और अगर तुम कोड कैरीमिनाटी यूज करते हो तो एक एडिशनल महीना फ्री। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे ठुमका फेंक के मारो या नलका, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी चाह रहा हूं, मुझे बकचोदी का पेड़ लगाना है। बाय।